एक कस्बे में एक विधवा अंधी औरत रहती थी। उसका एक बेटा था जिसके पालन पोषण की सारी जिम्मेदारी उसके कंधे पर थी। वह अपने बेटे को पढ़ा लिखा कर एक बहुत बड़ा आदमी बनाना चाहती थी। इसके लिए उसने उसका दाखिला कस्बे में सबसे अच्छे स्कूल में किया। वह दिन रात मेहनत करती ताकि बेटे को स्कूल की फीस दे सके। लड़के के स्कूल के बच्चे उसकी माँ के बारे में जानते थे। वो सब उसे अंधी का बेटा कहकर चिढ़ाते थे। लड़का इससे बहुत परेशान था। उसे अपनी माँ पर शर्म आने लगी थी। वह उसके साथ कहीं भी आने जाने से कतराने लगा। जब लड़का बड़ा हुआ तो उसकी शहर में अच्छी नौकरी लग गई। उसने अपनी माँ से वादा किया कि शहर में मकान लेकर वह उसे लेने आएगा, लेकिन वह शहर नहीं गया तो फिर लौटकर वापस नहीं आया। उसकी अंधी माँ उसका इंतज़ार करती रही। कई महीने बीत गए, लड़के की कोई खबर नहीं आई। अंधी एक दिन उससे नहीं रहा गया और वह बेटे से मिलने शहर पहुंच गई। पूछते पूछते वह बेटे के ऑफिस पहुंची। वहां एक सिक्योरिटी गार्ड ने उसे रोक दिया। अंधी औरत ने गार्ड को अपने बेटे का नाम बताया और बोली कि उसे जाकर कह दो कि गांव से कोई मिलने आई है। गार्ड ने जाकर उसके बेटे को बताया। बेटे ने ऑफिस की खिड़की से देखा तो उसे अपनी माँ का गेट के बाहर खड़ी नजर आई। वहीं ऑफिस में सबके सामने अपनी माँ की वजह से शर्मिंदा नहीं होना चाहता था। उसने कहला दिया कि वह ऑफिस में नहीं है। अंधी औरत वहाँ से चली गई। शाम को वह लड़का ऑफिस से घर जाने के लिए निकला। रास्ते में एक जगह काफ़ी भीड़ जमा थी। वहाँ अपनी गाड़ी रोककर भी के सामने पहुँचा और तो बीच सड़क पर अपनी माँ को मरा पाया। उसके हाथ में एक चिट्ठी थी जिसमें लिखा था, बेटा बड़े दिन गए थे, बड़े को तो कोई खबर नहीं मिली। चिंता हो रही थी इसीलिए तुझसे मिलने चली आई। तू तो एक बड़ा आदमी बन गया है। तुझसे मिलना अब शायद मुझे गरीब को किस्मत में नहीं, लेकिन मैं खुश हूँ। तेरे लिए तूने अपना ही नहीं मेरा सपना भी पूरा किया। मलाल है कि तेरी तरक्की देख नहीं सकती। काश बचपन में तेरी आँख में सरिया ना घुसा होता और मुझे तुम्हें अपनी आँख ना देनी पड़ी होती तो मेरी तरक्की अपनी आंखों से देखकर सुकून से मरती। तेरी अंधी माँ। ये पढ़कर लड़का फूट फूट कर रोने लगा। जिस अंधी माँ पर उसे शर्म आती थी, उसने उसके लिए कितना बड़ा बलिदान दिया था। वह आत्मा गलीन से भर उठा और ज़िंदगी भर खुद को माफ़ नहीं कर पाया। दोस्तों, अपनी माँ बाप